Hello everyone and welcome to our channel Vikas Academy. In this video, I'm going to start current affairs of 27th May 2022. But before starting this session, if you have not subscribed our channel, then subscribe it and press the bell icon for further notifications. So let's start with first question. World Thyroid Day 2022 is observed on which date across the globe? इसका राइट आंसर है बी, दैट इज़ मई 25। और वर्ल्ड थायराइड डे का एम है अवेयरनेस स्प्रेड करना किस बारे में? तो थायराइड इन्फेक्शन और उससे रिलेटेड ट्रीटमेंट्स और उसके प्रिवेंशन के लिए इसके बारे में अवेयरनेस स्प्रेड करना, ये इसका एम है। इसके अलावा वर्ल्ड थायराइड डे का सिंबल है ब्लू पेस्ले रिबन। ब्लू प्लेसर रिबन ये इसका सिंबल है और 2022 की थीम है थायराइड एंड कम्युनिकेशन। इस थीम को याद कैसे रखना है? थायराइड जो है ये हमारे गले से रिलेटेड डिजीज़ है। हमारे गले से तो आवाज़ भी निकल रही है, तभी तो हम कम्युनिकेशन कर पा रहे हैं। तो इसी से हमें थायराइड एंड कम्युनिकेशन ये दो चीज़ें याद रखनी है थीम में। इसके अलावा इंटरनेशनल थायराइड अवेयरनेस वीक भी ऑब्जर्व किया गया फ्रॉम 25th to 31st मई ऑब्जर्व किया जाएगा ये, दैट इज़ इन द 4th week ऑफ मई। सो वर्ल्ड थायराइड डे 2022 इज ऑब्जर्व्ड ऑन May 25। So now move on to the next question. Which of the following entity partnered with IndusInd Bank to enhance digital payment ecosystem? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज़ महाग्राम। महाग्राम जो है ये रूरल फिनटेक कंपनी है और महाग्राम ने जो पार्टनरशिप की है इंडसइंड बैंक के साथ, वो किस लिए की है? सो दैट डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम इन्हांस हो सके, इसलिए। इसके अलावा यूको बैंक ने NBFC पैसा लो डिजिटल लिमिटेड के साथ को लेंडिंग अग्रीमेंट साइन किया है एग्रीकल्चरल बिजनेस के लिए। और ये जो यूको बैंक है इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में और यूको बैंक की टैगलाइन है ऑनर्स योर ट्रस्ट। सो विच ऑफ द फॉलोइंग एंटिटी पार्टनर्ड विद IndusInd बैंक टू एनहांस डिजिटल पेमेंट इकोसिस्टम? द राइट आंसर इज सी, दैट इज महाग्राम। So now move on to the next question. Who among the following has been reappointed as Director General of World Health Organization? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज टेड्रोस एधानोम घेब्रेयेसस। सो ये रीअपॉइंट हुए हैं एज डायरेक्टर जनरल ऑफ WHO, दैट इट मीन्स वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है जिनेवा, स्विट्ज़रलैंड में। सो टेड्रोस एधानोम घेब्रेयेसस ये रिअपॉइंट हुए हैं एज डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसके अलावा ये जो राजेश भूषण जी है ये है हमारे यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी और इन्हें अपॉइंट किया गया है एज चेयरमैन ऑफ कमिटी बी। अब कमिटी बी क्या है? तो ये 75th वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की ये मीटिंग है। तो इस मीटिंग में सिर्फ कमिटी बी ही नहीं है बल्कि कमिटी ए भी इसमें कंडक्ट की गई है। अब कमिटी ए और कमिटी बी है क्या? तो कमिटी ए में हेल्थ और टेक्निकल मैटर्स के बारे में डिस्कस किया जाता है और कमिटी बी जो है इसमें WHO के फाइनेंशियल मैटर्स के बारे में डिस्कशन किया जाता है। तो ये है कमिटी ए और कमिटी बी। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Endangered Species Day 2022 is observed on which date across the globe? इसका राइट आंसर है डी, दैट इज May 20। और इसे ऑब्जर्व क्यों किया जाता है? क्योंकि ये जो endangered species है, endangered species का मतलब है कि ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स के स्पीशीज़ जो कि हाई रिस्क पर है। रिस्क पर क्यों है? क्योंकि इनकी पॉपुलेशन, उनका एग्जिस्टेंस कम होते जा रहा है। तो कहीं ऐसा ना हो कि उनकी पॉपुलेशन, उनका एग्जिस्टेंस ही बंद हो जाए,
क्योंकि वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, हमारे लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो इसीलिए इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, इनकी पॉपुलेशन को बचाए रखने के लिए एंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे ऑब्जर्व किया जाता है मई 20 को। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Who among the following is the winner of 8th Italian Cup 2021-22? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज इंटर मिलान। और ये जो इटालियन कप है ये 8th इटालियन कप है 2022 का। इसके अलावा इंटर मिलान ये एक फुटबॉल क्लब है और इन्होंने डिफीट किया है जुवेंटस फुटबॉल क्लब को। और ये जो इटालियन कप है इसका इस बार का वेन्यू था इटली, रोम में। सो इंटर मिलान इज द विनर ऑफ 8th Italian Cup 2021-22. So now move on to the next question. Which city has become the first metro city to have its own biodiversity register? So the right answer is B, that is Kolkata. So फर्स्ट मेट्रो सिटी जो बनी है उसका डेटा कलेक्ट किया गया है फ्रॉम कोलकाता म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन। और ये कहाँ से कलेक्ट किया गया है? तो कोलकाता म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी से ये डेटा कलेक्ट किया गया है। इसके अलावा चंडीगढ़ और इंदौर सिटीज़ में भी बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर किए गए हैं। पर ये जो सिटी है कोलकाता ये थर्ड सिटी है, इसी के साथ साथ ये फर्स्ट मेट्रो सिटी है। चंडीगढ़ और इंदौर ये मेट्रो सिटीज़ नहीं है, तो आपको इस तरीके से याद रखना है। सो विच सिटी हैज़ बिकम द फर्स्ट मेट्रो सिटी टू हैव इट्स ओन बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर? द राइट आंसर इज कोलकाता। सो नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। Which of the following language translation platform has been launched by MIT? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज भाषिनी। सो ये जो भाषिनी है ये एक लैंग्वेज ट्रांसलेशन प्लेटफॉर्म है जिसको होस्ट किया है मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप, दैट इज श्री राजीव चंद्रशेखर जी इन्होंने ये प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। और इस प्लेटफॉर्म से डिजिटल इंक्लूजन बढ़ने में भी हेल्प होगी। साथ ही साथ इस प्लेटफॉर्म से आप लोकल लैंग्वेज में भी ट्रांसलेशन कर सकते हैं, मतलब इसको लोकल लैंग्वेज में भी आप ऑपरेट कर सकते हैं। सो दिस इज़ अबाउट द भाषिनी प्लेटफॉर्म। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाउ मेनी NBFCs लाइसेंसेस हैव बीन कैंसल्ड बाय RBI? इसका राइट आंसर है डी, दैट इज 5 NBFC। तो 5 NBFCs के लाइसेंस कैंसिल किए गए हैं। क्यों? तो ड्यू टू नॉन कंसिस्टेंट लेंडिंग प्रैक्टिसेस। तो ये जो 5 NBFCs है इनमें है UMB सिक्योरिटीज़, इसके बाद है अनाश्रिफ इन्वेस्ट, चढ़ा फाइनेंस, एलेक्सी ट्रैकॉन और जूरिया फाइनेंशियल सर्विसेज। ये 5 NBFCs के जो सर्टिफिकेट्स ऑफ रजिस्ट्रेशन हैं ये कैंसिल कर दिए गए हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट फर्स्ट ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम, दैट इज OVEP, हैज़ बीन लॉन्च्ड? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज उड़ीसा। सो ये जो OVEP है ये लॉन्च किया है उड़ीसा ने, और ये उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर जो है मतलब मिस्टर नवीन पटनायक जी, इन्होंने ये लॉन्च किया है। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विच ऑफ द फॉलोइंग ऑर्गेनाइजेशन लॉन्च्ड a new initiative to promote digital FDI inflow across the globe? इसका राइट आंसर है डी, दैट मीन्स DCO और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। सो ये जो इनिशिएटिव है ये डिजिटल FDI फ्लो को अक्रॉस द ग्लोब प्रमोट करने के लिए साइन किया गया है।
सो DCO का जो DCO स्टैंड्स फॉर डिजिटल कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसमें दोनों ऑर्गेनाइजेशन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के इम्प्रूवमेंट के लिए मेथड्स आइडेंटिफाई करेंगे। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जो प्रेसिडेंट है वो है बॉर्ज ब्रेंडे। और DCO के सेक्रेटरी जनरल है दीमा अलिया। दीमा अलिया ये सेक्रेटरी जनरल है DCO के। और DCO जो है ये 2020 में इस्टेब्लिश किया गया था बाय 7 कंट्रीज। सो पॉइंट्स आपको ध्यान रखनी है। So which of the following organization launched a new initiative to promote digital FDI inflow across the globe? The right answer is Digital Cooperation Organization and World Economic Forum, that is both A and B. So before ending this session, I would like to make an announcement here. We are going to start bank exam live course of IBPS, SBI, RBI, NABARD and insurance from coming 27th of May, which is live online batch course जिसमें आपको 120 plus live classes, 100 plus video lectures, daily class assignments and complete study material provide किया जाएगा, जिसकी फीस रहेगी 1250 only. So those who want to join this course, please go through the link which is given in the description box. So that's all for today. Thank you.